शहर दिखा मुझको हर साल करूं मैं तवाफ़े हरम। अल्लाह करम अल्लाह करम। मेरे आने वाली सब नस्लें तेरे घर आए तेरा दर्द देखें। असबाब हो उनको ऐसे बहम। अल्लाह करम अल्लाह करम। हाजिर हैं तेरे दरबार में हम। अल्लाह करम अल्लाह करम। देती है सदा ये चश्मे नम। अल्लाह करम अल्लाह करम। इलाही तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ, मैं ज़िक्र हबीबे खुदा कर रहा हूँ। शरफ इसको हासिल हो मकबूलियत का। इलाही मैं तुझसे दुआ कर रहा हूँ। आज की इस बाबरकत महफिल का आगाज़ तिलावत आयात बय्यनात से हुआ चाहता है। तिलावत कलाम इलाही से मैं मुल्तमिस हूँ जनाब हाफिज़ ताहिर जमील साहब वो तशरीफ़ लाएँ और आयात बय्यनात से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमाएँ। नारा बुलंद कीजिए, नारा तकबीर, ऊंची आवाज़ से नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा तहकीक, नारा हैदरी, ताजदारे ख़त्म नबुव्वत, उस्ताज़ुल उलमा।